दोस्तों ये टीचर बच्चों को पढ़ा रहे होते हैं और देखते हैं कि एक बच्चा क्लास में सो रहा होता है। उसके बाद तो ये टीचर बच्चे को डांट देते हैं और ब्लैक बोर्ड साफ करने के लिए कहते हैं और इस सब के बाद क्लास के सारे बच्चे इस छोटे बच्चे पे हंसने लगते हैं। स्कूल की छुट्टी होने के बाद ये टीचर इस बच्चे का पीछा करने का सोचता है और ये टीचर इस बच्चे का पीछा करता है और देखता है कि स्कूल खत्म होने के बाद ये छोटा बच्चा दिन रात काम करता है और कुछ पैसे कमाता है, जिसके बाद ये अपनी बहन के लिए खाने पीने का सामान लेके आता है। इतना सब कुछ देखने के बाद इस टीचर के आंख में आंसू आ जाता है और अगले दिन कुछ ऐसा हुआ जिसको देख के आप भी चौंक जाएंगे, पर वो देखने से पहले अगर आप लोग को इस तरह की वीडियो पसंद है तो वीडियो कर दें लाइक, चैनल कर दें सब्सक्राइब और कमेंट में लिख दें आई लव यू मॉम। अब चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और अगले दिन ये छोटा बच्चा क्लासरूम में फिर से सो जाता है। उसके बाद तो ये टीचर इस छोटे बच्चे के पास आते हैं और इस छोटे बच्चे का हाथ चूम के इसको गले लगा लेते हैं। मतलब गजब यार।